हाय फ्रेंड, आज फिर से आप लोग एक न्यू वीडियो लाए हूँ। इस वीडियो में आज बताएंगे आप लोग को एक न्यू जानकारी के बारे में, जिससे मेरा थंबनेल पे आप लोग को पता चल गया कि क्या चीज़ के बारे में हम आज बताने वाले हैं। तो अगर जानना चाहते हैं कि आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, थोड़ा सा स्किप नहीं कीजिएगा। और आप लोग को बताएं कि आज जो है एटीट्यूड का रिंगटोन आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिए, थोड़ा सा स्किप नहीं कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग साथ हमारे चैनल वीकेंड टेक पर नोट वन का सुन टेक, और अभी तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटा दो को जरूर कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए आप लोग को जो है अपना कोई ब्राउज़र खोल लीजिए, क्रोम ब्राउज़र हो या कोई ब्राउज़र, आप लोग चलिए क्रोम ब्राउज़र खोल लीजिए। क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद आप लोग को यहाँ पर सर्च बार पर लिखना, आप लोग को जो लिखेंगे वही लिखिएगा। आप लोग को एटीट्यूड रिंगटोन 2021 आप लोग जिसे लिखिएगा। लिखने के बाद आप लोग इसे जो सर्च कर दीजिएगा। आप लोग कुछ नहीं, बिना देखे आप लोग इसे सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद आप लोग को जो है ऑप्शन, अगला ऑप्शन आप लोग खुल जाएगा। अगला ऑप्शन क्या होगा, आप लोग के सामने इस तरफ कुछ ऑप्शन आएगा। तो आप लोग पहला ऑप्शन जो दिख रहा है बेस्ट एटीट्यूड रिंगटोन, आप लोग उस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे उस पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग को नेक्स्ट पेज आप लोग को ओपन होगा। तो वो पेज आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे क्या कर सकते हैं, आप लोग देखते रहिए, वीडियो पूरा देखिएगा। उसके बाद जैसे आप लोग को नेक्स्ट पेज आएगा, आप लोग को कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग को सामने आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे बहुत सारा जो एटीट्यूड का आप लोग रिंगटोन देखने को मिल जाएगा, बहुत सारा आप लोग देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग जो है बहुत सारा देखने को मिल जाएगा, और कोई इसमें से आप लोग को पसंद है तो आप लोग जो है यहाँ से सुन भी सकते हैं। प्ले पर क्लिक कीजिएगा, आप लोग यहाँ पे गाना सुन सकते हैं। गाना सुनने के बाद आप लोग, अगर गाना आप लोग को पसंद है, गाना पसंद आने के बाद आप लोग जो है डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो जो है आप लोग इस गाना को जो है डाउनलोड कर सकते हैं। जिससे चलिए हम इसे डाउनलोड पर क्लिक करते हैं। डाउनलोड पर जैसे क्लिक कीजिएगा, आप लोग के अगला पेज खुल जाएगा। पेज खुलने के बाद आप लोग नीचे आइएगा, थोड़ा सा नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद जैसे आप लोग नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद आप लोग जो है यहाँ से थोड़ा सा और नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद आप लोग देखिए फ्री डाउनलोड, आप लोग फ्री डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए। जैसे डाउनलोड पर क्लिक कीजिए, आप लोग जो है रिंगटोन रिंगटोन जो है डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आप लोग कोई दिक्कत नहीं हो जाए, आप लोग रिंगटोन जो है डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड देखिए आप लोग हो गया। उसके बाद आप लोग फाइल में जाइए। फाइल में जाने आप लोग वहाँ से जो है सेव कर सकते हैं। आप लोग सेव करके रिंगटोन जो है अपना फ्रेंड को सुना सकते हैं, किसी को सुना सकते हैं। डाउनलोड करने में प्रॉब्लम है तो आप लोग फिर से देख लीजिए। डाउनलोड पर क्लिक कीजिए। डाउनलोड पर क्लिक करने बाद आप लोग नीचे स्किप कीजिएगा। आप लोग जो नीचे स्किप करने के बाद आप लोग यहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इस तरह डाउनलोड कीजिए और अपना एटीट्यूड रिंगटोन लगाइए। और अगर वीडियो अच्छा है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटा दो को जो कर दीजिए। चलिए आज का इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।